ये लड़का आज अपनी मुर्गी को फूल की माला पहना देता है। फिर ये लड़का कढ़ाई से कपड़े को हटा देता है और कढ़ाई के साइज को नाप लेता है। फिर वो लड़का घर से थाल लेकर दौड़ता हुआ आता है और जैसे ही वो लड़का लकड़ी पर हाथ डालता है तो मुर्गा ऊपर से गिर जाता है। उसके बाद वो लड़का कढ़ाई को ढक्कन से ढककर अपने घर ले आता है। फिर गैस को ऑन कर लेता है और वो लड़का बहुत रोता है और वो लड़का मुर्गी के सिर के साथ शरीर को भी मोड़ देता है। और हाँ दोस्तों, अगर आप लोगों को इस मुर्गी के लिए थोड़ा सा भी प्यार आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। फिर ये लड़का मुर्गी को काट कर उसे सील देता है और साथ ही में उस लड़के को उस मुर्गी के साथ बिताए हुए पल भी याद आ जाते हैं। उसके बाद मुर्गा जैसे ही पकता है तो वो लड़का उस मुर्गी को निकाल कर उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। फिर चटनी डालकर वो लड़का उस मुर्गी को खा जाता है ताकि उसकी यादों को कब्जा कर सके।